देखिएगा मैं बना रही हूँ आज करेले। मैंने सारी चीज़ों को इसमें एक साथ डाल दिया कुकर में। चने की दाल, प्याज और क्या कहते हैं कीमा, मसाले सब डाल दिया और वो तेल भी डाल दिया। अब जो है ना मैं करेलों को फ्राई करके थोड़ी देर बाद डालूंगी, जब थोड़ा ये भून से जाएंगे फिर मैं इसको सीटी लगा दूंगी। बस फिर देखो कितने अच्छे मज़े के करेले बनेंगे, दिखाऊंगी मैं आप लोगों को, दिखाती रहूंगी। तो करेलों को मैंने फ्राई कर लिया और बस अब मैं इसमें डाल दूंगी ये करेले। फिर बाद में जब भूनूंगी ना तो है ना, फिर क्या कहते हैं इसमें अचार का मसाला भी डालूंगी। देखो देखो करेले डल चुके और अब देखो ये शाम की चाय बन गई। अब हम शाम की चाय पियेंगे। आज भी मौसम ऐसा हो रहा, घुटा घुटा सा हो गया, धूप भी जल्दी चली गई। और देखो बच्चे पियेंगे चाय, हमारे साथ पिएगा मेरा वो एक बच्चा। एक तो मेरा सो रहा है, वो देखो कैसा मुँह में सो रहा है शाम को। अब है ना उठ के फीडर पिएगा। बस हम पियेंगे चाय, आ जाइए पी लीजिए चाय हमारे साथ। बच्चा आए में है ना माशाल्लाह माशाल्लाह रौनक हो रही, बहुत बहुत रौनक हो रही। ये पीनट सैम जी ने पीनट फ्राई किए हैं, चलिए खा लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर रुक गए हैं हम। यह है पेट्रोल पंप और यहाँ से हम मम्मा को लेकर जा रहे थे यहाँ पर डॉक्टर के यहाँ। तो मम्मी गई थी और मामा गए थे साथ में, तो यहाँ से इनको पेट्रोल डलाना था, तो उसके लिए ये लोग यहाँ पर रुक गए थे। और बस इस तरह से फिर हम थोड़ी दूर पर ही चलकर पहुँच गए थे वहाँ पर। कहाँ गई थी आप? कहाँ गई थी मेरा बेबी, मेरा किसान छोटा था। और कैसे मानूं? आप भी खाएंगी? जी हम भी साल नहीं होगा हेलो हेलो कर रही थी। नहीं, कहाँ पे बैठे थे, कहाँ जा रही थी आप? मैं गोलगप्पा बना तो गोलगप्पा मैंने ना पीछे ना खिला रही हूँ ना चटा दिया। कहाँ जा रहे थे? कौन कौन बैठे थे? कौन? गोलगप्पा। अच्छा, कौन कहाँ कहाँ गई थी आप? कौन कौन बैठे थे गाड़ी में? कौन कौन बैठे थे? मामा, हाँ मम्मी, हाँ। कहाँ बैठे थे? कहाँ कहाँ बैठे थे? कौन कौन बैठे थे? बैठे थे वहाँ पे तो कौन कौन? बच्चे बैठे थे, सब कौन कौन थे भी? वो बैठे थे। और अकबर मामू के साथ क्या खा कर आई थी? रोटी लोती। अच्छा, कैसे खिलाई थी अकबर मामू ने? सालन से खिलाएंगे। नहीं नहीं, पहले क्या बताई थी? दाल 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 से खाई थी रोटी। बटी बटी और वो क्या? गरम खाना है तो मैंने वो खाई थी चिकन बोटी। और उसमें गाड़ी में कौन कौन बैठा था? मैं बताओ कौन कौन बैठा था, उसको बताओ। ओ वाह, ये क्या बनाया है आपने? गोलगप्पा गोलगप्पा बनाया है। नाना ने बनाया। मैंने कौन खाएगा इसको? मैं मेरी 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 गाड़ी मेरी गाड़ी ओपन। देखो मैं लगा रही हूँ इससे नमक तेल, ये सरसों का तेल और नमक है, मैं लगा रही हूँ। इससे ना नमूनिया नहीं होता, बच्चों को बहुत सुकून मिलता है इससे।
मैं देखो ऐसे करके लगा देते हैं इसको, पीठ पर भी लगाते हैं और इससे बहुत ज़्यादा रिलीव होता है बच्चों को। देखिए नाभि में भी डालो, नाभि में भी लगाओ, ये लगा दे नाभि में भी। नहीं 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 नहीं, बस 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 देखो चलो चलो बस। अभी वहाँ पे तेल लगवाई से रोने लगी। यहाँ पे बैठी थी और मम्मा ने मुझसे फोन मंगवाया तो मैं ले आई थी। और अब सोएंगे है ना? और अब सोएंगे। गुड नाइट, बाय।